मीशो से मैंने ना ये मंगवा के बहुत बड़ी गलती करी। ये और ये वाला सूट मंगवाया, पर मीशो ने मुझे ये सिर्फ एक थैला भेजा। अगर इस थैले में वो 3 सूट नहीं हुए ना तो मेरी मम्मी पक्का मेरे को मारने वाली। 1 2 3 कर है, बच गई मैं। ये बहुत ही सुंदर सा सूट है, तो पहले मैं ये वाला खोलने वाली हूँ। पहले तो अब इसको कुर्ता देखो यार, कितना सुंदर है। ऐसे ना ये शॉर्ट कुर्ता, वो प्रॉपर ऐसे शरारा जिसमें फुल ऑन वर्क कर रखनी भी इसकी ना बहुत ज्यादा मस्त लग रही है। नेक्स्ट ना ये वेलवेट का कुर्ता है, पूरे कुर्ते पे ना सीक्वेंस का वर्क कर रहा है। पैंट ना इसकी वेलवेट की आई, शॉल वाली फीलिंग आ रही है। जो लास्ट है ना वो तो बहुत ही सुंदर सा